एक गांव में सरपंच लड़कियां पटाने में फेमस था। पप्पू ने एक दिन उससे उसका राज पूछा तो बड़ी मान मनोबल के बाद सरपंच ने एक शर्त पर बताया, किसी और को नहीं बताना। सरपंच बोला, बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है, जो लड़की पटानी हो उसके बाएं गाल पे हल्के से एक चपत मार दो और लड़की तुम्हारी। रात को पप्पू सो गया। सुबह उठते ही उसने सोचा, पहले अपनी बीवी पर ही ट्रायल किया जाए, और उसने बीवी के गाल पर हल्के से एक चपत मारी। बीवी नींद में ही बोली, क्या सरपंच साहब, इतने सवेरे सवेरे? बस फिर क्या था, सरपंच आगे आगे, पप्पू लठ लेके पीछे पीछे।